शक्ति कॉलेज आपका हार्दिक स्वागत एवं अभिनंदन करता है। हेलो स्टूडेंट्स, आज आपके सामने एक नया टॉपिक के बारे में ट्यूटोरियल पेश किया जा रहा है और वो एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है फंडामेंटल का, और हम सब उसके बारे में सुने हैं, लेकिन आजकल वो यूज में न होने की वजह से हम उसके बारे में बहुत डिटेल में नहीं जानते। तो आज हम डिस्कशन करेंगे, जैसा कि आपके प्रोजेक्टर पर दिखाई दे रहा है। यू कैन सी हियर फ्लॉपी डिस्क ड्राइव, जिसे हम FDD भी बोलते हैं, और मेनली इसके बाद फ्लॉपी डिस्क की होगी, क्योंकि फ्लॉपी डिस्क जब हमारे सामने CD नहीं था, DVD नहीं था, CD नहीं था, पेन ड्राइव नहीं था, तो मेमोरी स्टोर करने की केवल एक आपके ड्राइव थी उस समय, वो थी फ्लॉपी डिस्क। फ्लॉपी डिस्क को जिस एरिया में लगाकर हम उसे डाटा इंसर्ट करते थे, उस डिवाइस का नाम था, उस जगह का नाम था फ्लॉपी डिस्क ड्राइव। आजकल इसका प्रयोग कम होता है, क्योंकि इसकी मेमोरी पावर, मेमोरी स्टोर करने की जो क्षमता है, पावर है, वो कम है CD और DVD के अपेक्षा, और ये कॉस्टली भी है, जिसके वजह से आज इसका यूज अब कम हो रहा है फ्लॉपी डिस्क ड्राइव का। लेकिन आज भी कई जगह इसका यूज होता है, और आज हम जानेंगे फ्लॉपी डिस्क ड्राइव के बारे में। जैसा कि आप देखेंगे, फ्लॉपी डिस्क ड्राइव के कई ऑब्जेक्टिव हैं, जिस पर डिस्कशन भी होंगे कि उसे लगाते कैसे हैं, फ्लॉपी डिस्क ड्राइव का प्रकार क्या है, उसे फॉर्मेट कैसे करते हैं, ऐसे कुछ चीजें हैं जो पॉइंट इस पे दिए गए हैं। और फ्लॉपी डिस्क ड्राइव की अगर बात करें हम, तो ये एक्सटर्नल स्टोरेज डिवाइस होता है। स्टोरेज डाटा ऑन मैग्नेटिक सरफेस पे डाटा स्टोर करता है, यूज्ड फॉर ट्रांसफरिंग डाटा फ्रॉम वन कंप्यूटर टू अनदर कंप्यूटर। देखिए, पहले चीज तो आप जान जाइए कि एक्सटर्नल स्टोरेज डिवाइसेस को बोलते हैं क्योंकि यह मेमोरी के बाहर से स्टोर होता है। यह जो होता है आपका मेमोरी के बाहर से स्टोर होता है, इसीलिए इसे एक्सटर्नल स्टोरेज डिवाइस कहते हैं। इसे बाहर से हम सिस्टम में लगाते हैं। सेकेंड पॉइंट है स्टोरेज डाटा ऑन मैग्नेटिक सरफेस। इसमें जो प्लेट होती है उसके ऊपर मैग्नेटिक सरफेस होता है, इसलिए फ्लॉपी डिस्क को आप हाथ से टच भी नहीं कर सकते। वो एक आवरण में पैक होता है, प्लास्टिक के आवरण में, ताकि हम उसे हाथ से टच ना कर सके, क्योंकि अगर हाथ से टच करेंगे तो वो डिस्क जो होता है वो खराब हो जाएगा। और अगला पॉइंट है आपका कि एक कंप्यूटर से कोई डाटा अगर दूसरे कंप्यूटर में भेजना है तो हम इस ड्राइव का प्रयोग करते थे, फ्लॉपी डिस्क का प्रयोग हम करते थे। ये देखिए, फ्लॉपी डिस्क 3 साइजों में अवेलेबल होती है, 8 इंच, 5.25 इंच और 3.5 इंच। 3.5 इंच की फ्लॉपी डिस्क ड्राइव अब भी कई जगह मौजूद है, कई जगह प्रयोग में लिया जाता है। 8 इंच और 5.25 इंच आपकी फ्लॉपी डिस्क ड्राइव का प्रयोग पहले किया जाता था। तो ये 3 आपके फ्लॉपी की साइज होती हैं, अवेलेबल होती हैं। और ये 3.5 इंच की जो फ्लॉपी डिस्क ड्राइव है, 3.5 इंच की, इसका प्रयोग अब भी कई स्थानों पर किया जाता है। मैंने भी इसका प्रयोग किया है, और इसकी क्षमता 1.44 MB होती है। ये देखिए, अब अगर आप कभी भी फ्लॉपी डिस्क ड्राइव देखेंगे तो उसका जो लेआउट होता है इसी टाइप से आपको दिखाई देगा, स्ट्रक्चर इसी टाइप से दिखाई देगा। आप देख सकते हैं यहाँ एक स्लाइडिंग पैनल होता है। इस पैनल को आप खिसकाकर नीचे की जो प्लेट है उसको देख सकते हैं, लेकिन उसे आप टच नहीं कर सकते, क्योंकि अगर प्लेट को आप टच करेंगे तो स्क्रैच लगने का डर होता है, फ्लॉपी खराब होने का डर होता है। और ये आप देखेंगे यहाँ पे एक राइटिंग नोच होता है, इसके द्वारा अगर आप इसे अप या डाउन कर देंगे तो रीड मोड पर चला जाता है, राइट मोड पर, और अगर बंद कर देंगे तो केवल रीड ओनली मोड पर रह जाता है। इसे फ्लॉपी लॉक करने का भी सिस्टम बोलते हैं, इसे फ्लॉपी को लॉक कर सकते हैं। और ये यहाँ इंडेक्स होल होता है, और इसी के द्वारा इस अंदर के डिस्क को घुमाया जाता है, और ये फ्लॉपी डिस्क का बाकायदे लेआउट देख रहे हैं। और बाहर से एक प्लास्टिक का आवरण होता है, ये प्लास्टिक का आवरण बाहर से होता है, बाहर से दिखाई देता है, और इसके अंदर प्लेट होती है। फ्लॉपी की प्लेट की बात करें, या CD की प्लेट की बात करें, या DVD की प्लेट की बात करें, या हार्ड डिस्क के अंदर जो प्लेट लगा होता है उस प्लेट की बात करें, प्लेट जो होते हैं वो ट्रैक और सेक्टर में बटे होते हैं। हम देखते हैं आगे। फिलहाल यहाँ डिस्क ड्राइव का प्रकार दिया है 5.25 इंच और 3.5 इंच का। हम आगे चलते हैं और देखते हैं सेक्टर और के बारे में दिया है। ये देखिए, यहाँ पर सेक्टर, ट्रैक और सेक्टर के बारे में दिया होता है। जो फ्लॉपी डिस्क ड्राइव की जो प्लेट होती है, फ्लॉपी नहीं,
स्टूडेंट्स याद रखिएगा, फ्लॉपी नहीं, फ्लॉपी, सीडी, डीवीडी और हार्ड डिस्क, इन चारों में जो आपका प्रिंट जो होता है वो ट्रैक और सेक्टर में बटा होता है। ट्रैक सेक्टर में बटा होता है। तो ये देखिए आपका डिस्क कई ट्रैक में बटा होता है और इस ट्रैक को कई भागों में बांटा जाता है, इसे सेक्टर कहते हैं। और डाटा इस कॉर्नर से फिलअप करना चालू होता है, एक एक सेक्टर को फिल करता है, एक एक सेक्टर को फिल करता है, और जब एक ट्रैक भर जाता है तो यही काम दूसरे ट्रैक में किया जाता है। ये चीज ध्यान रखिए। और ये टेक्निक फ्लॉपी डिस्क में, सीडी में, डीवीडी में और हार्ड डिस्क की प्रिंट में, ये चारों में लागू होता है। और ये आजकल इसका प्रयोग कम होता है क्योंकि ये कॉस्टली पड़ता है इन द कंपेरिजन सीडी या डीवीडी के। क्योंकि अगर आप 20 रुपए की डीवीडी लेते हैं तो उसकी क्षमता 4.7 GB होती है। 10 रुपए की, 12 रुपए की ब्लैंक सीडी आती है, उसकी क्षमता 700 MB होती है। उसके कंपेरिजन में 20 रुपए, 25 रुपए की फ्लॉपी डिस्क ड्राइव आती है और उसकी क्षमता केवल 1.44 MB होता है। यही रीजन है कि आज इसका प्रयोग कम किया जाता है। ये सॉफ्टिकेटेड भी होता है, अगर थोड़ी भी डस्ट वगैरह इसमें चली जाए तो ये रन नहीं करता। आज हम इसका प्रयोग कम करते हैं कई कोडिंग एरिया में, और इसका प्रयोग आज भी लोग करते हैं। ये हमारा इंफॉर्मेशन था फ्लॉपी डिस्क ड्राइव में। हाँ, एक रोमांचक चीज आपको और बता दूं, जब हार्ड डिस्क ड्राइव का प्रयोग नहीं होता था, हार्ड डिस्क ड्राइव के प्रयोग से पहले फ्लॉपी डिस्क ड्राइव का प्रयोग होता था। यहां तक कि फर्स्ट ऑपरेटिंग सिस्टम डॉस को भी फ्लॉपी डिस्क ड्राइव में डालकर चलाया जाता था, इसलिए उसका नाम डिस्क ऑपरेटिंग सिस्टम था। और अब हम नेक्स्ट वीडियो में आपको एक नया टॉपिक लेकर और आएंगे। हम उम्मीद करते हैं आपको समझ में आया होगा। नहीं समझ में आया हो तो आप कमेंट बॉक्स पर लिख सकते हैं, हम दोबारा फिर कभी इसको समझाने की कोशिश करेंगे। और ध्यान रखिए, लेटेस्ट वीडियो पाने के लिए वीडियो को सब्सक्राइब और बेल आइकन पर क्लिक अवश्य करिए।